ये गाड़ी बोलेरो BS6, ये लाइट भी आ रहा है। देखिए ये लाइट आ रहा है और यहाँ पे ये सारे लाइट आ रहे हैं। DPF मिरर, नो स्टार्ट 590 किलोमीटर। तो क्यों आ रहा है जबकि गाड़ी मेरा रीजनरेशन हो रही है। गाड़ी को स्कैनर से मैं रीजनरेशन करता हूँ तो हो रही। फोल्ड कोड चेक करते हैं इसमें क्या फोल्ड आ रहा है, देखते हैं। ये देख रहे ACR का आ रहा है फोल्ड, ACR इंडूसमेंट लेवल 2 का, DPF टैंक लेवल सिग्नल लाइन, ये देख रहे हाई पंप ओपन। तो इसका पंप का वायरिंग कट होएगा या फोल्ड रहेगा, मोटर ख़राब रहेगा, चेक करते हैं इसमें क्या है। चलिए देखते हैं टैंक के पास। ये देखिए इसका ये टाकी है, ये वायरिंग है, यहाँ से ये वायरिंग यहाँ से आता है और ये वायरिंग बीच से कहीं से कट है। किधर कट है ये देखिए, दिख रहे आपको वायरिंग कट, यहाँ से पूरा वायरिंग कट है जिसकी वजह से ये फोल्ड आ रहा है। तो इसको वायर को प्रॉपर ज्वाइन करेंगे, फिर देखेंगे मेरा फोल्ड गया है, लाइट गया है कि नहीं। उसको जिसका वायर है, जिस कलर का ये है, अब मेरा गाड़ी यहाँ पे रीजनरेशन लिख के आ गया, देख रहे। अब मेरे गाड़ी की स्कैनर की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, डायरेक्ट मैं यहीं से मैं कर दूंगा। देखिए यहाँ से हो गया, ये लिख के आ गया। अब इसको पुश करेंगे, चालू हो गया रीजनरेशन, मेरा गाड़ी चालू हो गया। अब स्कैनर की ज़रूरत नहीं है, स्कैनर नहीं रहेगा तो भी आपका गाड़ी रीजनरेशन हो जाएगी। और अभी भी देखिए मेरा गाड़ी यहाँ रीजनरेशन चालू है, एक्सीलेटर फास्ट है और गाड़ी जैसे ही अपडेट हो गया एक्सीलेटर फास्ट होता रहेगा। स्कैनर की ज़रूरत भी नहीं पड़ा मेरे को, गाड़ी का मैंने सूट मास भी कम कर दिया 100 का आराम से, बगैर DPF खोले और बगैर स्कैनर का मैंने गाड़ी का रीजनरेशन कर रहा हूँ मैं। ये गाड़ी बोलेरो BS6 थी। तो वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग। किसी को कुछ पूछना रहेगा तो मैं ज़रूर हेल्प करूँगा। मेरा इसमें नंबर भी है, लिंक भी दे दूंगा आपको। थैंक्स फॉर वॉचिंग बोलेरो BS6। ये सब मेरा वर्कशॉप है। देखिए यहाँ भी ये रीजनरेशन का काम चालू है और यहाँ भी रीजनरेशन का काम चालू है DPF का। देखिए यहाँ भी चालू है। आज मैंने 4 गाड़ी का रीजनरेशन का काम चालू किया DPF का। देखिए यहाँ भी चालू है और वहाँ भी चालू है। थैंक्स फॉर वॉचिंग। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।